आज हम जिस प्राणायाम की बात करेंगे वैसे तो हर किसी को करनी चाहिए, पर खास करके स्त्रियों, उनको कम से कम ये एक प्राणायाम जरूर से जरूर बस 5 मिनट करने ही चाहिए। और वैसे लोग, स्त्री या पुरुष, जिनको मोटापे की समस्या है, ऑबेसिटी की समस्या है, उनको भी ये प्राणायाम जरूर से जरूर करने चाहिए। क्यों? मैं आपको बताता हूँ। ये जो प्राणायाम है इसका मुख्य फोकस होता है थायराइड ग्लैंड, और इस थायराइड ग्लैंड से निकलता है थायरॉक्सिन और T4 हार्मोन। और ये जो दो हार्मोन है ये बाकी के ग्लैंड्स के हार्मोन को अफेक्ट करती है, और भी आपके बॉडी के वाइटल मेटाबॉलिक रेट को डिटरमाइन करते हैं। यानी आपका वजन कितना होना चाहिए, आपका एनर्जी लेवल कितना होना चाहिए, आपके बॉडी में कितने फैट मॉलिक्यूल्स बनने चाहिए। जैसे मैं आपको बता दूं, आजकल बहुत सारे लोग इस वजह से भी मोटापे से परेशान हो। मेरे भी रिलेटिव में बहुत सारे लोग चेकअप के लिए, दूसरे प्रॉब्लम को लेके चेकअप के लिए जाते हैं, तो डॉक्टर उनको बोलते हैं आपको तो थायराइड की प्रॉब्लम है इसलिए आपकी मोटापा बढ़ रही है। जब हाइपोथायराइडिज्म होता है, यानी कम थायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज होते हैं, तो इससे क्या होता है, मोटापा बढ़ते जाता है, और आपको लगता है कि ये जो मोटापा है किसी और वजह से बढ़ रहा है। तो ये जो आपके मेटाबॉलिक रेट हो गए, आपके वेट हो गए, कितना होना चाहिए, आपके और दूसरे ग्लैंड्स के हार्मोन कैसे काम करेंगे, आपके बॉडी की टेम्परेचर कितनी होनी चाहिए, और आपके इवन आपके हेयर और नेल के ग्रोथ कितनी होनी चाहिए, आपके बोन की, आपके हड्डी में कितनी मजबूती होनी चाहिए, कितने कैल्शियम एब्जॉर्ब होने चाहिए, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये थायराइड ग्लैंड अपने है यहाँ पे, और ये बाकी के और चीज़ों को रेगुलेट करता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण ग्लैंड है, और ये जो प्राणायाम है ये इसका मुख्य फोकस यहाँ पे होता है। और जो स्त्रियाँ होती हैं, मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ कि स्त्रियों को ये ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए, ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि स्त्रियों में होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल, और इस वजह से उनके हार्मोन के जो उतार चढ़ाव है पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं, और इस कारण उनके मूड स्विंग, चिड़चिड़ापन, वो ज़्यादा खींचे खींचे से रहते हैं। और भी दूसरे वोमेंस हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम है जो हार्मोन के उतार चढ़ाव की वजह से होते हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि ये जो थायराइड ग्लैंड है ये आप ऐसा समझ लो कि दूसरे ग्लैंड के मैनेजर हैं। यानी दूसरे ग्लैंड के जो हार्मोन है, एस्ट्रोजन हो गए, टेस्टोस्टेरोन हो गए, प्रोजेस्टेरोन हो गए, इन सब को अफेक्ट करती है। तो जब आपके थायराइड ग्लैंड अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, तब आपको ना तो हाइपरथायराइडिज्म होगा और ना ही हाइपोथायराइडिज्म होगा। और जब ये स्वस्थ रहेंगे तब आपके बॉडी के दूसरे वाइटल फंक्शन भी बहुत ही अच्छे से काम करेंगे। और मैं ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ कि आपको बहुत देर करने, बस 5 मिनट भी अगर हर रोज करते हैं तो आपके लिए काफ़ी होगा। तो ये कौन सा प्राणायाम है? ये है उज्जयी प्राणायाम, जिसको करने से आपके थायराइड ग्लैंड तो अच्छे होंगे, साथ साथ आपके वोकल कॉर्ड की भी मसाज होगी, जिससे आपके आवाज़ और भी ज़्यादा मधुर होंगे। तो इसको करना वैसे तो बहुत ही आसान है, पर अगर आप एकदम से बिगिनर्स हो तो थोड़े से आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, थोड़े से आपके लिए मुश्किल हो सकता है, क्योंकि इसमें बाहर से अंदर की ओर सांस भरते हुए आपको ध्वनि उत्पन्न करना होता है। आप इस प्रकार से उज्जयी प्राणायाम कर सकते हैं। सबसे पहले आप किसी एक आसन में बैठ जाएं। मैं अभी सिद्धासन में बैठा हूँ, आप चाहे तो पद्मासन या सुखासन में बैठ सकते हैं, और अपने हाथ की एक मुद्रा बना ले। इसे वायु मुद्रा सही रहता है। ये आप इस प्रकार से अनामिका अंगुली को अंगूठे के एकदम बॉटम में रखने हैं, इस प्रकार से, और ये वायु मुद्रा हो गया। और ये जो उज्जयी प्राणायाम है इसको आप पीठ के बल बिस्तर पे सो के भी कर सकते हैं। ये एक अकेला ऐसा प्राणायाम है। फिलहाल हम इस प्रकार से देखते हैं, और आपके पीठ को एकदम से, स्पाइन को सीधे रखने हैं, और इस प्रकार से आपको करने हैं। तो सबसे पहले तो मैंने क्या किया, सांस अंदर करते हुए
इसको आवाज़ करते हुए ओम का या आवाज़ करते हुए अच्छा रहता है। तो आप ओम का आवाज़ करते हुए अंदर से इस प्रकार से आवाज़ किए और फिर आपको एक बंद लगाना है, जालंधर बंद। इसमें आपको एकदम से ऐसे नहीं करने, आपको एकदम से स्पाइन सीधे ही रखने हैं, बस गर्दन को थोड़े से ऐसे टिल्ट करने हैं, ठीक है? तो इस प्रकार से जालंधर बंद लग गया। और जिनको हार्ट की समस्या है, तो उनको जालंधर बंद नहीं लगाने, उनको नॉर्मल ही करने हैं। और उसके बाद क्या करना है, आपने साँस भरे, वो अंदर गए और उसको थोड़ी देर इस प्रकार से बंद में होल्ड करके रखने हैं। और उसके बाद आपको बाईं नासिका से साँस, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से साँस बाहर छोड़ना है। ऐसा क्यों? लेफ्ट से ही क्यों? राइट से क्यों नहीं? लेफ्ट से इसलिए क्योंकि ये जो प्राणायाम है, ये थोड़ी-सी उष्णता पैदा करती है शरीर में। और जब उष्णता पैदा होती है और जो बाईं नासिका है, लेफ्ट नॉस्ट्रिल है, ये चंद्र स्वर होता है और जब आप चंद्र स्वर से छोड़ते हो, तो ये फिर से शरीर को ठंडक पैदा कर देती है। तो ये ऊष्मा बैलेंस्ड हो जाती है। तो इस प्रकार से आपको करना है। मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि आप बोलेंगे कि यहाँ पे किस स्पॉट पे वाइब्रेशन करना है। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। जैसे आप साँस कैसे बोलते हो आप? आ। तो आप देखिए कि आ बोलते हुए या ओम बोलते हो ओ, आप महसूस करें कि आपके इस एरिया में कहाँ पे वाइब्रेशन हो रहा है और आपको एग्जैक्टली वहीं पे वाइब्रेशन करवाना है, ठीक है? पर इसमें क्या करना है, सांस बाहर से अंदर लेते हुए वाइब्रेशन कराना है उज्जयी में, ठीक है? इस प्रकार से। तो इस प्रकार से आपको उज्जयी प्राणायाम करना है। और अगर आप गिनती के हिसाब से उज्जयी प्राणायाम करना चाहें, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 11 बार एक दिन में उज्जयी प्राणायाम कर सकते हैं। तो इससे आपके बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। है तो बहुत ही आसान। अगर आप थोड़ी दिन प्रैक्टिस करते हो तो ये आपके आदत में आ जाएंगे और इससे आपको मैं सच्ची कहता हूँ बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे। इवन आजकल तो प्रेगनेंसी कंसीव करने में बहुत सारे लोग देखते होंगे कि थायराइड की गोलियां लेके प्रेगनेंसी कंसीव करते हैं, क्योंकि उनके थायराइड के जो हार्मोन है या तो हाइपो हो जाते हैं या हाइपर हो जाते हैं। और दूसरी, आजकल बहुत सारे लोग ओबेसिटी से परेशान हैं। तो अगर आपको मान लीजिए हाइपोथायराइडिज्म है तो इससे मोटापा बढ़ेगी। अगर हाइपरथायराइडिज्म हो गया तो इससे आप बहुत ही स्किनी हो जाओगे, बहुत ही दुबले पतले हो जाओगे। तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप इस थायराइड ग्लैंड की कुछ हर दिन थोड़ी सी सर्विसिंग दो, थोड़ी सी केयर करो उज्जयी प्राणायाम करके। और इससे आप देखोगे कि आपके बॉडी के दूसरे सारे हार्मोन सब अच्छे से कंट्रोल रहेंगे। आपकी वेट मैनेजमेंट होगी, आपके जो मेटाबॉलिक रेट है और शरीर के और भी जितने वाइटल फंक्शंस हैं वो सारे अच्छे से कंट्रोल रहेंगे।